नमस्ते, सत श्री अकाल। आपको GRD इलेक्ट्रॉनिक्स में सारे JBL के प्रोडक्ट्स होलसेल रेटों में मिलते हैं और आप हमें एंटायर इंडिया से ऑर्डर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको मिल जाएगी, तो आपको हमारा एड्रेस एंड कॉन्टैक्ट नंबर्स उसमें दोनों हैं, आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और हम एंटायर इंडिया आपको डिलीवर करके JBL के प्रोडक्ट्स देंगे। बाय JBL प्रोडक्ट्स एट बेस्ट प्राइजेस एक्सक्लूसिवली एट GRD इलेक्ट्रॉनिक्स हल्द्वानी। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम ओवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों फाइनली यार आज में हम आपके लिए लेकर आ गए हैं JBL पार्टी बॉक्स 310 का डिटेल साउंड टेस्ट। दोस्तों इससे पहले मैंने आपको इस मॉडल की अनबॉक्सिंग वीडियो दे दी है। अगर आपने अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखा होगा तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको अनबॉक्सिंग वीडियो का लिंक दे दूंगा, जाकर आप देख लीजिएगा। क्योंकि दोस्तों यार आप सबको पता है हम साउंड टेस्ट वीडियो हो या बैटलग्राउंड वीडियो हो, हम डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में बात नहीं करते हैं। सो जरूर से आप अनबॉक्सिंग वीडियो को देख लीजिएगा। साथ में दोस्तों यार अगर आपको JBL पार्टी बॉक्स 310 का बिहाइंड सीन देखना होगा तो वो वीडियो भी हमने आपको दे रखा है अपने सेकंड चैनल पर। अगर आपको देखना होगा तो जाकर आप देख सकते हैं। जब हमने GRD इलेक्ट्रॉनिक्स पर विजिट करा था सो हमने पूरा बिहाइंड सीन आपको दे रखा है। अगर आपका मन करेगा तो इस वीडियो के बाद आप बिहाइंड सीन वीडियो को भी देख सकते हैं। सेकंड चैनल पर आपको बिहाइंड सीन देखने को मिल जाएगा। दोस्तों इस मॉडल का अभी करंट प्राइस चल रहा है 37,999 रुपीज। दोस्तों अगर आपको ये मॉडल को परचेस करना होगा या JBL के और कोई भी मॉडल परचेस करने होंगे तो डेफिनेटली आप GRD इलेक्ट्रॉनिक्स से परचेस कर सकते हैं। वहां पर आपको दोस्तों JBL के सारे मॉडल्स काफी बेस्ट प्राइस पर मिल जाएंगे। सो मेरे हिसाब से अगर आप JBL लवर है तो डेफिनेटली आप GRD इलेक्ट्रॉनिक्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं एंड सारे मॉडल्स के बारे में पता कर सकते हैं। एंड यार एक चीज आपसे और कहना चाहता हूं, जैसा कि आप सबको पता है यार हम साउंड टेस्ट हिंदी पे इंस्टाग्राम पे डालते हैं। अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा है तो सोच कह रहे हैं यार जल्दी से इंस्टाग्राम पर फॉलो करिए एंड वहां पर देखिए कि यार हमने हिंदी पे साउंड टेस्ट डाले हैं या नहीं डाले। अगर डाले होंगे तो दोस्तों यार जल्दी से फॉलो कर लीजिएगा वहां पे भी, क्योंकि इस मॉडल का जल्दी वहां पे हिंदी पे साउंड टेस्ट आने वाला है। सो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इंस्टाग्राम की ID का लिंक दे दूंगा। सर वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपने पार्टी बॉक्स 310 का साउंड टेस्ट करते हैं। Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting. Writers, write what they know. Liars, write what they wanna show. Singers, sing what they told. But I know you got something else to say. You know what time it is. Marvin Devine, and you know how we do. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired, on my way to play the bay while you're alone. She loves me, yeah, she needs to know. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.
दोस्तों अब मैं आपको इसके थोड़े डीजे इफेक्ट्स दिखाता हूँ, सो इस चीज़ को भी थोड़ा आप डिटेल में देखिए एंड प्लीज़ अपने हेडफोन्स का यूज़ करिए। I'm gonna try in a million ways. Now let me take a leap. Stay with me. You might wanna see. You might wanna see. I wanna get. I wanna get. तो दोस्तों कैसा लगा आपको इस पार्टी बॉक्स का साउंड, बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। आई थिंक यार अब आपको बहुत अच्छे तरीके से पता लग गया होगा कि इस मॉडल पर हमें एक्चुअल पर किस तरीके का साउंड परफॉर्मेंस मिलता है। सो मुझे अपना एक्सपीरियंस जरूर से कमेंट करके बताइएगा। चलिए दोस्तों अब मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूँ। जैसा कि दोस्तों यार हमने इसे काफ़ी डिटेल में टेस्ट करा एंड हमने हर तरीके से इसे टेस्ट करा। वोकल्स क्वालिटी टेस्ट करी, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी टेस्ट करी, लाउडनेस क्वालिटी टेस्ट करी एंड बेस क्वालिटी भी टेस्ट करी। सो दोस्तों यार मुझे जो इसका परफॉर्मेंस लगा ओवरऑल यार काफ़ी बढ़िया है। मतलब जो इसकी बेस क्वालिटी है ना यार बहुत ही बढ़िया लगी है। काफ़ी डीप एंड काफ़ी पंच के साथ हमें इसका बेस मिलता है, फील होता है मतलब। एंड जो लाउडनेस है दोस्तों यार इस पर लाउडनेस भी काफ़ी अच्छी इंप्रूव करी गई है अगर हम पार्टी बॉक्स 300 के अकॉर्डिंग देखें, क्योंकि पार्टी बॉक्स 300 की ओवरऑल साउंड क्वालिटी तो अच्छी थी बट यार दोस्तों लाउडनेस में मुझे वो उतना पसंद नहीं था, क्योंकि दोस्तों यार उस पर हमें केवल 120 वॉट्स RMS का साउंड आउटपुट मिलता था। एंड दोस्तों इस मॉडल पर हमें 240 वॉट्स RMS का साउंड आउटपुट मिल जाता है। सो यार ओवरऑल दोस्तों यार साउंड क्वालिटी में काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस मिल जाएगा आपको। अगर आप अपने साथ कैरी करके लेकर जाना भी चाहते हैं इस पार्टी बॉक्स को तो वो चीज़ भी काफ़ी आसान है, जबकि इसका जो वेट है दोस्तों वो 17 kg का है। उसके बावजूद भी दोस्तों यार इसका जो पोर्टेबिलिटी है वो काफ़ी बढ़िया हमें मिल जाती है। ट्रॉली कॉन्सेप्ट दे रखा है इसमें, सो आप अपने साथ कैरी कर सकते हैं इसे। बाकी लाउडनेस इसकी काफ़ी तगड़ी है, मतलब अगर आप हैवी क्राउड में भी सुनेंगे तो लाउडनेस में आपको कोई भी कमी नहीं मिलने वाली है। साथ में बेस क्वालिटी तो एक नंबर हमें मिलती है, मतलब बेस क्वालिटी में तो आपको मज़ा आ जाएगा। साथ में दोस्तों यार JBL सिग्नेचर साउंड भी मिलता है हमें। सो वोकल्स क्वालिटी, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी, क्लियरिटी वाइज भी आपको कोई भी कमी नहीं मिलने वाली है। ओवरऑल यार दोस्तों मेरे हिसाब से प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखा जाए तो बेस्ट ऑप्शन है, आप इसे परचेस कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यार इस पर हमें 18 आवर्स का प्ले टाइम मिल जाता है। दोस्तों बैटरी के होने के बावजूद भी यार जो साउंड क्वालिटी है वो बहुत तगड़ी हमें मिल जाती है। सो मेरे हिसाब से आप आंख बंद करके इस मॉडल को परचेस कर सकते हैं।
बाकी दोस्तों मैंने आपको बता ही दिया है, अगर आपको बेस्ट प्राइस में ए पार्टी स्पीकर परचेस करना है तो आप GRD इलेक्ट्रॉनिक्स से परचेस कर सकते हैं। आपको ये मॉडल वहाँ पे काफ़ी बेस्ट प्राइस पे मिल जाएगा। दोस्तों ये मॉडल नहीं, आपको JBL के सारे मॉडल्स वहाँ पे बेस्ट प्राइस पे मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में मैं GRD इलेक्ट्रॉनिक्स का फ़ोन नंबर एंड एड्रेस मेंशन कर दूंगा। बाकी दोस्तों यार मैं सोच रहा हूँ एक इसका डिटेल बेस टेस्ट भी लेकर आऊँ, सो आप लोग स्टे ट्यून रहिएगा, जल्दी इसका डिटेल बेस टेस्ट में लेकर आ जाऊँगा एंड उस पर हम इसके बेस को बहुत डिटेल में टेस्ट करेंगे। हम सारे बेस वाले ट्रैक्स प्ले करके देखेंगे एंड देखेंगे कि यार बेस क्वालिटी में कितना तगड़ा परफॉर्मेंस हमें मिलता है। सो उसके लिए भी आप स्टे ट्यून रहिएगा। बाकी दोस्तों मैंने आपको बता ही दिया, आप इस मॉडल को परचेज कर सकते हैं। सर आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।